ये पानी पीने योग्य नहीं होता है परफेक्ट। देखिए हम लोग गोमिया पार कर रहे हैं, करते हुए यहाँ पे रिलायंस ट्रेंड्स है। जो आने जाने वाले पानी भर के ले जा रहे हैं। रियन अपना पानी का डब्बा निकालेगा। तो फाइनली हम लोग अपने जार में पानी भर चुके हैं, आरव और आर्यन। अब हम लोग घर की ओर चलेंगे।